रुकिए दोस्तों, पहले आप लोग ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। अगर बाइक के ब्रेक शू बार-बार ख़राब हो रहे हैं, तो आप इस वीडियो के अंदर हल निकाल सकते हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ। ब्रेक शू अगर कुछ डलाए ब्रेक शू डलाए कुछ दिन होते हैं और ब्रेक फिर से चिपकने लगते हैं, ब्रेक नहीं लगते हैं, तो प्रॉब्लम कुछ और हो सकती है। मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। ये मेरे हाथ में ब्रेक शू है, मगर ब्रेक शू अभी फ़िलहाल ठीक है, काम चल सकता है, मगर प्रॉब्लम इसके अंदर ये है, हब कटी हुई है। अगर आपकी गाड़ी की हब कट जाती है, तो आप ब्रेक शू नए डलाए हुए कुछ दिन होते हैं आपको, तो फिर से ब्रेक आवाज़ करने लगते हैं, ब्रेक कम लगते हैं, ब्रेक चिपकने लगते हैं। तो हमको क्या करना है, हम ब्रेक शू नए नहीं डालेंगे, इसके अंदर कुछ जुगाड़ करने वाले हैं। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में तार है, जिससे हम लिंटर बांधते हैं, सरिया में काम आता है। वो वाला तार हमारे पास मुलायम वाला तार है, और हम इसके अंदर ड्रम प्लेट के अंदर कुछ इस तरह से इसको लपेटना है बढ़िया तरीके से, फिनिशिंग के साथ बढ़िया से तार इसके अंदर लपेटना है। देखिए, कुछ इसी तरह से आपको भी इसके अंदर तार लपेटना है। हमेशा नए ब्रेक शू नहीं डाले जाते हैं, क्योंकि हब कटी हुई है, बार-बार ब्रेक शू कहाँ तक डाले जाएँगे। तो इसका यही जुगाड़ है, यहाँ पर हम हब के अंदर ड्रम प्लेट के अंदर तार बाँध देते हैं और ब्रेक शू नए जैसे काम करने वाले हैं। तेज़ी के साथ हमने तार को लपेट लिया है, तार को हाथ से कटिंग कर देते हैं और फिनिशिंग कर लेते हैं, और इसके अंदर ब्रेक शू फिट करेंगे और आप लोगों को हम चेक करा के दिखाएँगे, ब्रेक हमारे चिपक रहे हैं या नहीं चिपक रहे हैं। देखिए। देखिए, बढ़िया तरीके से फिनिशिंग के साथ हमने इसके अंदर तार को लपेट लिया है ड्रम प्लेट के अंदर। अब हम इसके अंदर ब्रेक शू फिट कर लेते हैं। इसके स्प्रिंग लगाने हैं हमको पहले। ये देखिए, कुछ इस तरह से ड्रम प्लेट के अंदर ब्रेक शू को सेट करना है हमको। आप देख सकते हैं। देखिए, बढ़िया तरीके से यहाँ पर हमारी फिनिशिंग हो चुकी है, फिट हो चुके हैं ब्रेक शू ड्रम प्लेट के अंदर, और बढ़िया तरीके से काम हो रहा है। उसको हम चेक करने वाले हैं, हमारे ब्रेक कहाँ तक बढ़िया काम कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। जैसे नए ब्रेक शू डालते हैं, उससे बेहतर हो चुका है। आप देखिए, केम बिल्कुल पीछे रह रही है, पहले केम ब्रेक मारने पर बहुत आगे आ रही थी, इस वजह से ब्रेक हमारे चिपक रहे थे। और बढ़िया तरीके से पहले इसकी साफ-सफाई कर लेते हैं, और साफ-सफाई करने के बाद में गाड़ी के अंदर इस रिम को फिट करेंगे, और फिर आप लोगों को हम दोबारा से चेक कराएँगे। तेज़ी के साथ बढ़िया मोटे वाले रेगमाल से इसको हम साफ़ कर लेते हैं। दोनों साइडों से दोनों ब्रेक शू को बढ़िया तरीके से हम उसकी सफाई कर लेनी है। आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से हमने रेगमाल मारकर ब्रेक शू को साफ़ कर लिया है। नए जैसे ब्रेक शू हो चुके हैं, देख सकते हैं आप। ब्रेक शू हमारे साफ-सफाई हो चुकी है, अब हमारी बारी है हब को साफ़ करने की। तेज़ी के साथ कपड़े से इसको साफ़ कर लेंगे, फिर इसके अंदर रेगमाल लगाएँगे। बढ़िया तरीके से रेगमाल से साफ-सफाई कर ली है, जितनी भी गंदगी और जंगाल लगा हुआ था इसके अंदर, सारा साफ़ हो गया है, और कपड़े से दोबारा से इसको साफ़ कर लेते हैं। देखिए आप, बढ़िया तरीके से हमने इसकी साफ-सफाई कर दी है। ब्रेक शू को फिट करते हैं टायर के अंदर, ब्रेक शू को फिट कर लेते हैं, और यहाँ पर पहले ग्रीस लगा लेते हैं, ताकि ब्रेक आवाज़ नहीं करें ब्रेक मारने पर, और हमारी केम बढ़िया तरह से और हमारी केम बढ़िया तरीके से सॉफ्ट चले। ये देखिए, बढ़िया तरीके से हमारी केम चल रही है, मुलायम केम हो चुकी है। ग्रीस लगाने के बाद और उसको फिट कर देते हैं, और बाइक के अंदर इसको फिट करने वाले हैं, और आप लोगों को दोबारा चेक कराएँगे। ये देखिए दोस्तों, टायर बिल्कुल फ्री है, पूरा टायर हमने सेट कर दिया है, और केम हमारी बढ़िया तरीके से काम कर रही है। ज़्यादा नीचे नहीं जा रहा है, और ब्रेक बिल्कुल नहीं चिपक रहे हैं। हमने ब्रेक शू नए नहीं डाले हैं इसके अंदर, क्योंकि ब्रेक शू अभी कुछ दिन पहले इस बाइक के अंदर डाले थे, और क्योंकि इसकी हब कट चुकी है, ऐसे बार-बार ब्रेक शू डालना ठीक नहीं है, क्योंकि इस बाइक की हब कट चुकी है। और इसका मेन पॉइंट क्या है, इसकी हब बनवाई जाए, तभी परफेक्ट ब्रेक शू लगने वाले हैं, और ब्रेक शू जल्दी ख़राब नहीं होंगे। दोस्तों, आप लोगों को हमारी ये वीडियो कैसे लगी, आप कमेंट के अंदर ज़रूर बताएं। अगर आप चाहते हैं आपको हर रोज़ नई से नई नॉलेज मिलती रहे, तो आप हमारे इस यूट्यूब चैनल कादी ऑटो सब इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, और बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। चलिए, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।